शेर खाएगा घास और घोड़ा खाएगा मांस, और ये मिर्ची खाएगी हाथी, और ये केला खाएगा तोता। अरे बिप्टा जी, आपने तो सबको गलत खाना दे दिया। जल्दी ठीक करो, नहीं तो मैं आपको चॉकलेट नहीं दूंगा। प्लीज दोस्तों, आप लोग मेरी मदद करो। जल्दी से इस वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। रुको जेठालाल, मैं अभी ठीक करके बताती हूँ।